अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मेरे पास है HP का सिस्टम Z240। तो आज हम इसकी इंफॉर्मेशन, इसके पोर्ट्स की इंफॉर्मेशन, इसकी डिस्क इंफॉर्मेशन और इसकी डिसअसेंबली सब कुछ पढ़ेंगे। और इसको हम अपग्रेड भी करेंगे। इसमें अभी प्रोसेसर लगा हुआ है पेंटियम 6 जनरेशन। तो हम इसको i7 7th जनरेशन तक अपग्रेड करके देखेंगे कि इसमें प्रोसेसर सपोर्ट करता है या नहीं करता। तो लेट्स सी दोस्तों, सबसे पहले मैं इसका आपको प्रोसेसर चेक करवा दूं। इसमें लगा हुआ है पेंटियम CPU G4520 3.6 और 8 GB रैम है इसकी। तो दोस्तों, पहले मैं आपको इसकी पोर्ट्स की इंफॉर्मेशन बता देता हूँ। उसके बाद हम इसकी डिसअसेंबली करेंगे, ओपन करेंगे। इसमें देखेंगे हम रैम कहाँ लगाते हैं, हार्ड कहाँ लगाते हैं, प्रोसेसर कैसे चेंज करते हैं और इसकी पावर सप्लाई के बारे में। ये इसका फ्रंट पैनल है। इसमें दो 3.0 पोर्ट्स हैं और दो 2.0 हैं। ये ऑप्टिकल ड्राइव है इसकी और ये पावर बटन है। ये ऑडियो जैक है और ये दूसरा माइक का जैक है साथ ऑडियो। जैसे आप मोबाइल की हैंड फ्री भी यहाँ पर लगा सकते हैं। ये आप गौर से देखें तो यहाँ पर दो निशान बने होते हैं, माइक और हैंड फ्री। इसका मतलब है कि यहाँ पर हम जैसे मोबाइल की पिन वाली हैंड फ्री होती है, इस तरह की कोई भी पिन जिसके अंदर माइक और स्पीकर हो तो हम वो वाली हैंड फ्री यहाँ पे लगा सकते हैं। तो इसी तरह बैक साइड पर आ जाएं। ये देखें, ये पुराना जो माउस PS2 माउस और कीबोर्ड होता था उसकी है और इसमें 3 डिस्प्ले पोर्ट्स हैं। ये देखें, हम 3 LCDयाँ एक साथ लगा सकते हैं इसमें। और ये इसकी सीरियल पोर्ट है और इसमें देखें ये पीछे 6 की 6 इसमें 3.0 पोर्ट्स लगी हुई हैं। और यहाँ पर लेन कार्ड है इसका। और ये यहाँ पर हम स्पीकर लगाते हैं एक्सटर्नल जो कंप्यूटर के साथ लगते हैं। और ये लाइन इन है इसकी। यहाँ पर हम पावर कार्ड लगाते हैं, इसको 220 वोल्ट पे चलता है ये। तो आइए हम अब इसकी डिसअसेंबली देखते हैं कि इसको खोलते कैसे हैं और इसके अंदर क्या चीज़ है। दोस्तों, इसको ओपन करना बहुत ही आसान है। यहाँ से ये कवर ऊपर को उठाना है और सारा कवर खुल जाएगा इसका केसिंग का। तो अभी हम देखते हैं, ये देखें यहाँ पर ये छोटा सा एक कवर लगा हुआ है, इसको ऊपर उठा लें। और ये फ़ैन के ऊपर एक कवर है, इसको हम ये दो लॉक्स हैं इसको ऊपर करेंगे और ऐसे उठा लेंगे। ये इसका प्रोसेसर का फ़ैन है, नीचे सिंक लगा हुआ है। इसको हम खोल लेते हैं ताकि नीचे की चीज़ें साफ सारी दिखाई दें। ये इसका सिंक है और यहाँ पर इसकी रैम लगती है। ये मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ। ये देखें, इसमें DDR4 8 GB लगी हुई है। इसका जो फ्रंट पैनल है वो यहाँ से खुलता है। ये देखें, यहाँ से 3 लॉक्स हैं, एक ये लॉक है, एक ये है और ये। इसको ऊपर उठाएंगे तीनों को तो बड़े आराम से बाहर निकल आएगा पैनल। ये आराम से ऊपर उठ जाता है। ये देखें, ये बहुत ही आसान है। देखें, इसमें SSD हार्ड लगी हुई है यहाँ पर। और इसकी जो मेन बड़ी हार्ड 3.5 इंच लगानी हो तो इस जगह पे लगाते हैं। ये इसका लॉक है, ये देखें, यहाँ पे इसके अंदर हार्ड रख कर इसके अंदर ऐसे पुश कर देनी है। ये इसकी ऑप्टिकल ड्राइव है। आइए अब अंदर देखते हैं इसमें क्या चीज़ है। ये दोस्तों इसका प्रोसेसर है, यहाँ से हम प्रोसेसर चेंज कर सकते हैं। ये इसका CMOS सेल है। ये इसका रीसेट स्विच है, बायोस को रीसेट करना हो तो इस स्विच से भी हम कर सकते हैं। दूसरा, ये इसकी पावर सप्लाई है इसकी। यहाँ पर इसकी 4 स्लॉट्स रैम की हैं। और ये देखें इसमें क्या चीज़ है, यहाँ पर हम M2 SSD लगा सकते हैं। ये देखें, ये इसने बहुत ही ज़बरदस्त फंक्शन दे दिया है। यहाँ पर हम SSD M2 लगा सकते हैं। यहाँ पर अभी मेरे पास अवेलेबल नहीं है, नहीं तो मैं आपको दिखा देता इसको लगाने के तरीका। बहुत ही आसान है। यहाँ पर आप छोटा सा पेज देख रहे होंगे, ये देखें,
दो साइज लग जाते हैं, एक ये वाला छोटे वाला, एक बड़े वाला, दोनों साइज लग जाते हैं यहाँ पर। ये देखें, यहाँ पर उसका पेज लगेगा, एक यहाँ पर पेज लगेगा। तो ये बहुत आसान है यहाँ पे लगानी। और ये इसका 3x0 फ्रंट पैनल है, और ये इसकी साटा केबल है, 4 हार्स लग सकती हैं इसमें। और ये इसका फ्रंट पैनल है बटनों वाला। और उसके साथ यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये इसका ऑडियो जैक फ्रंट वाला लगता है इसमें। यहाँ पे एक्सटर्नल फैन लग जाएगा इसका, और यहाँ पर सीपीयू फैन का जैक लगेगा। चलिए अब हम इसकी प्रोसेसर चेंज करके देखते हैं। दोस्तों ये मेरे पास एक प्रोसेसर पड़ा है i7 7th जनरेशन, तो इसको हम चेंज करके देखते हैं इसमें। तो ये बहुत ही आसान है, यहाँ से थोड़ा सा पुश करना है। ये देखें, ये वाला जो इसके साथ पॉइंट है, यहाँ से इसको पुश करना है और इसको बाहर निकाल लेना है। और जैसे ही आप पीछे को पुश करेंगे ये ऊपर उठ जाएगा, इसको पीछे कर लें और बड़े आराम से यहाँ से प्रोसेसर उठाना है ताकि नीचे पिने डैमेज ना हो। इसी तरह वापस ये पेज में इसके अंदर यहाँ इसको पुश करना है और इसको नीचे पुश करना है इस रॉड को, और ऐसे। तो अभी हम इसके ऊपर ये फैन लगा लेते हैं इसका। पेज इसके पेज अच्छी तरह टाइट कर दें ताकि कोई लूजनेस ना रहे। अगर यहाँ फैन के ऊपर थोड़ी सी भी लूजनेस रही तो ये हीट अप होगा और आपका सिस्टम बंद हो जाएगा चलता चलता। दोस्तों पहले डिस्प्ले देख लें इसका। तो F10 से इसका सेटअप ओपन होता है। ये देखें दोस्तों, मैं i7 7th जनरेशन 3.6 इसमें लगा दिया है और ये हमारा सिस्टम अब अपग्रेड हो गया है। ये पेंटियम से 7th जनरेशन पर चला गया है। ये मैं आपको करीब करके दिखाता हूँ। ये आप देख सकते हैं i7 7th जनरेशन है और वही सिस्टम है हमारा। तो दोस्तों हम सिस्टम को कंप्लीट बंद कर देंगे। ये वाला कवर यहाँ पर ऐसे लगा देंगे और इसको यहाँ पर पुश कर देंगे। उसके बाद ये वाला पैनल हम फिट कर लेंगे। ये नीचे से पहले फिट करना है, यहाँ से ऐसे, और इसको हल्का सा पुश कर दें तो ये हो जाएगा। उसके बाद इसको बड़े आराम से यहाँ पर रख दें। तो दोस्तों हमने इसको रीअसेंबल कर दिया है दोबारा। अब हमारा ये i7 7th जनरेशन सिस्टम रेडी है। तो दोस्तों यहाँ पर एक बात बताऊँ, जब भी हम इसको अपग्रेड करेंगे, इसका प्रोसेसर चेंज करेंगे, तो ये 1-2 बार इसका प्रोसेसर वाला जो फ़ैन होता है वो बंद होकर दोबारा रन होगा। तो इससे परेशान नहीं होना, उसको होने देना है अपना प्रोसेस एक बार, तो उसके बाद इसका डिस्प्ले आएगा। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी तरह ज़्यादा से ज़्यादा डिजिटल डिवाइसेस की टेक्निक्स, असम्बली, रीअसम्बली, रिव्यूज़ और उनकी रिपेयरिंग सीखने के लिए बेल के आइकन पर क्लिक करें। थैंक्स।